काम करने में किस बात की सर। काम इस दुनिया में कोई छोटा या बड़ा नहीं होता, बस उस काम को करने के अंदाज अलग अलग होते हैं। कोई अपने काम को बोझ समझता है तो कोई अपने काम से प्यार करता है। और यकीन मानना मेरे दोस्त, जो अपने काम से प्यार करता है वो काम उस आदमी को राजा बना देता है।